ये ऊपर बैठा है, सही है। और एक ये है, ये मेल बैठा है, एक ये मेल है और ये मेल बैठा है। माशाल्लाह इसने अंडे निकाले हैं, 6 इसने निकाले हैं, सही है। और 4 इसने निकाले हैं, सही हो गया। और 4 इसने निकाले हैं माशाल्लाह। बहुत मैं इसकी सारी मैं हकीकत आपको बताता हूँ। अभी मैं आया हूँ काम से ना, थोड़ा लेट हो गया हूँ। माशाल्लाह ये देखो हमारा पैर बहुत खूबसूरत है। और ये देखो आपको नज़र आ रहे होंगे। और इसकी ट्रिक में भी आपको बताता हूँ मैं कैसे इन लोगों ने निकाले हैं। ये देखो 3 हमारे पास फीमेल है, ये बैठी है, इसके ऊपर है, एक ये है, 2 मेल है, 3 फीमेल है। माशाल्लाह बहुत अच्छी ग्रोथ कर रहे हैं। ये देखो कैसे खूबसूरत है माशाल्लाह। और ये देखो कितना खूबसूरत।